अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू हेल्दी देसी कुकिंग। आज की वीडियो में हम बनाने जा रहे हैं गार्लिक वाली रोटी। गार्लिक वाली रोटी ब्लड प्रेशर जिनका हाई है उनके लिए बहुत मुफीद होती है, ब्लड प्रेशर को कम करने के लिए। और इसमें और भी बहुत सी सब्जियां डाली शामिल होती हैं। तो गार्लिक ब्लड प्रेशर को लो करते हैं। तो गार्लिक ब्लड प्रेशर को लो करने के लिए बहुत मुफीद है। और इसमें हमने सब्जियां भी शामिल की हैं जो कि बिल्कुल ऑप्शनल है। अगर आप सब्जियां पसंद करते हैं तो सब्जियां भी ऐड कर सकते हैं। और हमने इसके साथ दही तैयार किया है। आप चाहें तो केचप के साथ भी खा सकते हैं, वैसे भी खा सकते हैं। तो इसकी रेसिपी शेयर करने से पहले अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। और सब्सक्राइब बटन के साथ जो बेल का आइकन है उसको ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आइंदा की आने वाली हर वीडियो से आप बाखबर रहें। तो चलते हैं इसकी रेसिपी की तरफ। इसके लिए हमें चाहिए 2 कलियां लहसुन, उसको हम ग्राइंड कर रहे हैं। 1 हरी मिर्च ली, हरा प्याज लिया, धनिया और सोयाबीन। अब हम रोटी बेलेंगे और इस सब की उसमें स्टफिंग करेंगे। ये आटा हमने तैयार किया हुआ है। आटे में हमने नमक डाल के गूंदा था और हमने गंदम का आटा हमने इस्तेमाल किया है। अब इसकी हम पेड़े बनाएंगे और उसको बेलेंगे। इस साइज़ की हमने रोटी बेली। अब इसमें हम स्टफिंग करेंगे। सबसे पहले लहसुन को हमने सारा अच्छी तरह से उसकी लेयरिंग कर दी ताकि इक्वली हर जगह पे हर बाइट में इक्वली टेस्ट आए। अब हम डाल रहे हैं हरा प्याज। हरा प्याज का हमने वाइट वाले एरिया नहीं डाला, सिर्फ ग्रीन वाला पार्ट हम डाल रहे हैं। अब हम डालेंगे सोयाबीन और अब हमने डाला धनिया। और ये तमाम चीज़ें ब्लड प्रेशर को कम करने के लिए बहुत बहुत मुफीद हैं। अब इसको हम इस तरह से रोल कर लेंगे। सारी रोटी को हमने रोल कर लिया। अब इसको हम इस तरह से रोल करेंगे। जो लहसुन हमने इसमें इस्तेमाल किया है वो बिल्कुल आप पर डिपेंड करता है कि आप 2 कलियां या 3 इस्तेमाल करें। लहसुन ब्लड प्रेशर को कम करने के लिए बहुत फ़ायदेमंद है, ब्लड प्रेशर लो करने के लिए। इस साइज़ की हमने इसको बेल लिया है। अब हम इसको सेकेंगे। अब इस पे बिल्कुल आप पे डिपेंड करता है, इस पे ऑयल यूज़ करें या घी, देसी घी इस्तेमाल करें। हम इस्तेमाल करने लगे हैं देसी घी। घी हमने लगा लिया। अब इसको अच्छी तरह से पलट के से। अब ये बिल्कुल आप पे डिपेंड करता है। अगर आप चाहें तो ना ऑयल इस्तेमाल करें ना घी इस्तेमाल करें, सादी रोटी भी बन सकती है। अगर आप चाहें तो ऑयल और घी भी इस्तेमाल कर सकते हैं, आप पर डिपेंड करता है बिल्कुल। दोनों साइड से अच्छी तरह से सेक लेंगे और फिर हमारी रोटी तैयार हो जाएगी। तो ये रोटी हमारी तैयार हो चुकी है। ये दही भी हमने तैयार कर लिया दही के साथ खाने के लिए, या आप केचप के साथ भी खा सकते हैं, वैसे भी खा सकते हैं। तो जिन का ब्लड प्रेशर हाई है आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा और एंड रिज़ल्ट ज़रूर बताइएगा कि क्या आपके ब्लड प्रेशर में कोई कमी आई। और इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आई हो तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा और रेसिपी ट्राई करके कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि कैसे बनी। और अपने ख़यालात का इज़हार ज़रूर कीजिएगा कमेंट सेक्शन में। अगली वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।